अस्सलाम वालेकुम डियर आपके फेवरेट डिबी इंफॉर्मेटिव चैनल दारुल हिकमत से मैं हूं प्रोफेसर शबीर अहमद हमारा आज का टॉपिक है मुंह की नागवार बदबू से निजात मुंह से नागवार बदबू का आना एक ऐसी बीमारी है जो इंसान में एतमाद की कमी पैदा करती है इससे जहां दूसरे अफरा मुतनफर होते हैं, वहां इस बीमारी में मुबतला के औकात में टूथब्रश या मिसवाक वगैरह नहीं करते या खाना अच्छी तरह चबा कर नहीं खाते और खाने के बाद मुँह की अच्छी तरह सफाई नहीं करते इसके अलावा जिन अफराद का मैदा ठीक काम ना कर रहा हो यह बीमारी उन्हें भी करती है मुंह से बदबू पैदा होने के असबाब अक्सर मैदा की खराबी जिसमें खाना जल्दी हजम ना हो रहा हो और मैदे में गर्मी पैदा होने से बुखार उठते हैं और ये बुखारा जिनमें बदबू होती है मुंह के रास्ते खारिज होते हैं इससे पसीने में भी बदबू पैदा हो जाती है मैदे में बलगम को ज्यादा देर तक जमे रहना भी मुंह में बदबू का बनता है ऐसे जो पान और तंबाकू का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और मुंह की सफाई का ख्याल नहीं रखते उन्हें भी ये बीमारी मुतासर करती है मसूड़ों की खराबी भी मुंह से तोफन पैदा करने का एक सबब है अगर ये बीमारी मैदे की वजह से पैदा हो रही है तो मैदा खाली होने की सूरत में मुंह से बदबू पैदा होना शुरू कर देती है अगर कोई ठंडी चीज खा लें तो इससे तखफीफ महसूस होगी अक्सर मतली की कैफियत पैदा होगी और निहार मुंह ये बीमारी ज्यादा करेगी। और अगर ये मैदे में बलगम की वजह से है तो इससे मतली और उल्टी की कैफियत ज्यादा बढ़ जाएगी और ठंडी चीजें खाने से ज्यादा नुकसान होगा इस बीमारी की एक इलामत यह भी है कि इससे पेट में गैस और गड़बड़ होती रहती है और पेट में भारीपन और सख्ती भी महसूस होती है अगर ये बीमारी मसूड़ों की खराबी की वजह से है तो मसूड़ों में पस की वजह से और ज्यादा बदबू पैदा होती है इसके लिए जो नुस्खा है वो ये है कि आपने इसके लिए मुंह से बदबू और मैदे की गर्मी की वजह से अगर आ रही हो तो इमली सात माशे रात को भिगो दें सुबह इसका पानी निथार कर इसमें जर्शक तीन माशा पीस कर और छान कर शामिल करें और इस मशरूब में शरबत अनार दो तोला या शकिनजीन जीन दो तोला शामिल करके चंद दिन इस्तेमाल करें और इसके साथ दोपहर में जो के सत्तू पानी में घोल इसे बर्फ डालकर ठंडा कर लें और इस्तेमाल करें इससे आपका निजामे इंतजाम बेहतर होगा और मैदे की गर्मी खत्म हो जाएगी और बहुत जल्द इससे अफाका होगा और अगर मैदे की हरारत की वजह से दर्द शिकम है तो नमक के सुलेमानी एक माशा या इसकी जगह जवार शेकमूनी एक माशा सुबह शाम खाना शुरू कर दें और अगर पेट में कब्ज पैदा हो तो कुर्स मिलियन पांच माशा रात को नीम गर्म पानी के साथ पी लें मुंह से बदबू अगर मसूड़ों की खराबी की वजह से पैदा हो रही हो तो फिर आप ये नुस्खा इस्तेमाल करें इसके लिए फटकड़ी बरिया तीन माशा नीला थोथा बरिया तीन माशा गर्म पानी में हल करके इसमें एक चम्मच सफेद सिरका शामिल करें और इस कुदरती माउथ वाश से दिन में तीन से चार बार कुलिया करें ये मुंह ये मुंह में पैदा होने वाले जरासीमों का खात्मा कर देगा जिनसे बदबू पैदा होती है और यह माउथ वाश मसूड़ों की बीमारियों को हैरत अंगेज पर खत्म कर देगा अगर मुंह से बदबू मैदे में बलगम की वजह से पैदा हो रही हो तो इसके लिए मोती के बीज दो तोला पानी में जोश देकर पी लें इससे मैदे की बलगम कह के रास्ते खारिज हो जाएगी और माउथ वाश बनाने के लिए

जनाब हकीम अजमल साहिब की किताब हाजिब के सफा 109 से हासिल किए हैं इसमें इस्तेमाल होने वाली तमाम अशिया आपको किसी भी पंसार स्टोर से बासानी मिल सकती हैं और ये मुंह की बदबू का बेहतरीन कुदरती इलाज है जो सिर्फ मुंह से बदबू को खत्म नहीं करेगा बल्कि बदबू पैदा होने की असल वजह का भी इलाज करेगे। मैं उम्मीद करता हूँ हमारी ये इंफॉर्मेटिव वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी अपनी पसंदीदगी का इजहार हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स करके जरूर कीजिएगा इजाजत चाहेंगे फिर मिलेंगे किसी नए तबी टॉपिक के साथ तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़